नमस्कार, कैसे हैं सभी लोग। कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम पढ़ रहे थे, थोड़ा सा लेट हो गए। कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम को ही कंटिन्यू करते हुए जो कुछ चीज़ें बची हैं उसको स्टडी करने की और कोशिश करते हैं। तो चलिए बिना समय गंवाए शुरू करते हैं आज का ये सेशन कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम की कंटिन्यूटी में। यहाँ डिस्कस करेंगे ब्लड फ्लो थ्रू द हार्ट, यानी कि हार्ट के थ्रू ब्लड का फ्लो कैसे होता है, ये यहाँ पर हम देखने वाले हैं। तो हार्ट के थ्रू ब्लड फ्लो होगा कैसे? सबसे पहली बात कि इस हार्ट के अंदर ब्लड आता कहां से है। नोट कीजिएगा, हार्ट के अंदर जो ब्लड है एक तरफ तो बॉडी से आता है, दूसरा खुद हार्ट का ब्लड है। दोनों को हम सेपरेट डिस्कस करने वाले हैं। हमारी बॉडी से इसके सारे जितने भी टिश्यूज हैं उनका जितना भी डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जो है, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड वो अलग अलग वेन्स के थ्रू किसके में जाता है? हार्ट में जाता है। तो क्या वो सारी की सारी वेन्स हार्ट में जाती है क्या? जी नहीं, ये बॉडी की सारी वेन्स मिलकर के केवल दो वेन में बदल जाती हैं। लास्ट में केवल दो वेन बनाती हैं। एक होती है सुपीरियर वेना केवा एसवीसी, दूसरी होती है इंफीरियर वेना केवा। इंपॉर्टेंट चीज है, दिमाग में रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट चीजें बता रहे हैं एग्जाम के हिसाब से। दो वेन्स सुपीरियर वेना केवा और इंफीरियर वेना केवा, ये केवल दो वेन ही हार्ट के अंदर ब्लड लेकर के जाती हैं। कौन सा? डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। एक चीज नोट, ये दोनों को दोनों वेन्स जो हैं, ये दोनों क्या है? ग्रेटर वेन्स हैं एक तरीके से। ये दोनों की दोनों ग्रेटर वेन्स जो हैं वो हमारी बॉडी की सबसे बड़ी वेन्स हैं। अब क्वेश्चन अराइज होता है कि इन दोनों में से सबसे बड़ी वेन कौन है? तो इन दोनों में से भी सबसे बड़ी वेन कौन सी है भाई? आईवीसी। क्यों? रीजन क्या है भाई? इसका नाम क्या है? इंफीरियर वेना केवा। इंफीरियर वेना केवा, इंफीरियर का मतलब सिंपली, ना कि मेडिकल लैंग्वेज में भी ना समझते, इंफीरियर मतलब जो नीचा होता है। दूसरी चीज के कंपैरिजन में जो चीज नीचे है वो ही इंफीरियर है। इंफीरियर का मतलब इंफीरियर वेना केवा, इसका मतलब ये जो वेना केवा है ये किसका ब्लड कैरी करती है? कहां से ब्लड ड्रेन करती है? बॉडी के निचले हिस्सों से। और वो निचले हिस्से कौन से हैं भाई? नोट कीजिएगा, केवल हेड एंड आर्म्स को छोड़ करके, हेड एंड आर्म्स को छोड़ करके बॉडी के निचले पार्ट के जहां से भी ब्लड डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आ रहा है वो इंफीरियर वेना केवा। इसका मतलब ज्यादा ब्लड किसमें? इंफीरियर वेना केवा के अंदर है। इसका मतलब ज्यादा बड़ी होना किसका जरूरी है? इंफीरियर वेना केवा का ज्यादा बड़ा होना जरूरी है। इसीलिए आईवीसी जो है वो सबसे बड़ी वेन है हमारी बॉडी के अंदर, एसवीसी उससे छोटी होती है। याद रहेगा आई होप। तो इंफीरियर वेना केवा कहां से ब्लड कैरी करती है? हमारी बॉडी के लोअर, हमारी बॉडी के निचले हिस्से से। निचले हिस्सा मतलब गर्दन से नीचे का, गर्दन से नीचे के हिस्सा का जो भी ब्लड है वो कौन कैरी कर रही है? इंफीरियर वेना केवा कैरी कर रही है। अब गर्दन से नीचे क्या आर्म्स का भी क्या? जी नहीं, आर्म्स और हेड का जो ब्लड कैरी कर रही है वो कौन है? सुपीरियर वेना केवा। एक तो ये चीज आपको अच्छे से दिमाग में बैठी होनी चाहिए। अब हमारा टॉपिक देखिए, ब्लड फ्लो थ्रू द हार्ट। ब्लड कहां पर आ गया भाई? यहां पर आ गया। ये राइट साइड है, ये लेफ्ट साइड है। तो ऊपर वाले जो चेंबर्स है हार्ट के वो क्या है भाई? एट्रियम है। नीचे वाले जो क्या है वो वेंट्रिकल्स हैं। तो यहां पर ब्लड आ गया किसके थ्रू भाई? एसवीसी और आईवीसी के थ्रू। यहां क्या है? ये राइट एट्रियम के अंदर ब्लड आ चुका है। तो क्या यही रहेगा क्या? हम डिस्कस करेंगे कार्डियक साइकिल में कि आगे कैसे जाएगा, लेकिन पाथ तो हम डिस्कस कर सकते हैं। यहां पर राइट एट्रियम से ब्लड जो है राइट वेंट्रिकल में जाता है। किसके थ्रू जाता है? यहां पर हमने दिखाया एक वाल्व है, ऑलरेडी हमने डिस्कस किया। कैसा वाल्व है भाई? एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व है। अब आप बोलोगे साहब ये भी तो एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व है। जी है जी। तो ये कौन सी साइड का है? ये राइट साइड का है, इसलिए हम इसको राइट एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व बोलते हैं। क्या इसका दूसरा भी नाम है क्या? जी है। राइट एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व जो है वो 3 कस्प का बना हुआ होता है, इसलिए इसे हम क्या बोलते हैं? ट्राइकस्पिड वाल्व भी बोलते हैं। चीजें पता होनी चाहिए। ट्राइकस्पिड वाल्व किसके बीच में? राइट एट्रियम और राइट वेंट्रिकल के बीच में। राइट वेंट्रिकल तक कैसा ब्लड आया? डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आया। अब देखो हम क्या चीज आपको इंपॉर्टेंट बताने वाले हैं। मैं कहता हूं नर्सिंग में तो स्पेशली सब बच्चों को सब कुछ आता है, लेकिन एग्जाम के हिसाब से पढ़ना है तो प्लीज पढ़ लीजिएगा, अदरवाइज जरूरत ही नहीं है कुछ पढ़ने की। राइट वेंट्रिकल से, ये क्या भाई? राइट वेंट्रिकल है,
यहां से ब्लड कहां पर जाएगा जी? हमने ऑलरेडी आपको बताया कि भाई हार्ट का जो ब्लड सर्कुलेशन है वो कैसा है, वन वे है। तो राइट वेंट्रिकल से ब्लड कहां जाएगा? लंग्स को जाएगा। किस लिए भाई? ऑक्सीजनेशन के लिए जाएगा। तो राइट वेंट्रिकल से लंग्स को ब्लड किसके थ्रू जाता है? एक बड़े ट्रंक के थ्रू जाता है, आर्टरी के थ्रू जाता है, जिसको हम बड़ी होती है एक्चुअली, इसलिए इसको हम क्या बोल देते हैं? पल्मोनरी ट्रंक। तो पल्मोनरी आर्टरीज क्या चीज है जी? ये आगे जाकर दो डिविजन्स में डिवाइड हो जाता है, जो कि राइट पल्मोनरी आर्टरी राइट लंग को जाती है, लेफ्ट पल्मोनरी आर्टरी लेफ्ट लंग को जाती है। अकेली आर्टरी है हमारी बॉडी के अंदर, अकेली आर्टरी है जो कि कैसा ब्लड कैरी कर रही है भाई? इसके अंदर कैसा ब्लड है? डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है। हमने देखा यहां से पूरी बॉडी का जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड राइट एट्रियम में आया एसवीसी और आईवीसी के थ्रू, और एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व राइट एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व के होते हुए राइट वेंट्रिकल के अंदर आ गया, यहां से लंग्स को जाता है पल्मोनरी ट्रंक के थ्रू। अब एग्जाम्स का एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नोट कीजिएगा, रिपीटेडली पूछा जाता है एग्जाम्स में, राइट वेंट्रिकल से पल्मोनरी ट्रंक निकलती है जी, निकलती है। कौन से पार्ट से निकलती है? तो स्पेसिफिक पार्ट का नाम नहीं लिखा होता, लेकिन ध्यान में रखिएगा इसके अपर पार्ट से। हम तो ऐसे टिपिकली तो ऐसे दिखा देते हैं, लेकिन ये कहां से निकलती है? राइट वेंट्रिकल के अपर पार्ट से निकलती है। जो हम एक्चुअल डायग्राम्स देखते हैं उनमें देखिएगा कि राइट वेंट्रिकल के ऊपर वाले पार्ट से। ये देखिएगा यहां पर, ये राइट वेंट्रिकल, इससे निकल रही है पल्मोनरी ट्रंक, राइट। और ये कहां से निकल रही है? राइट वेंट्रिकल के ऊपर वाले पार्ट से निकलती है। कौन? पल्मोनरी ट्रंक। एग्जाम्स का रिपीटेड क्वेश्चन आपको पूछा जाता है कि पल्मोनरी आर्टरी कहां से निकलती है? राइट वेंट्रिकल से ऊपर वाले पार्ट से, अपर पार्ट से। हमने यहां पर वॉल्व डिस्कस किया, तो क्या यहां पर भी वॉल्व होता है क्या? किसके लिए? पल्मोनरी ट्रंक के लिए कोई वॉल्व होता है क्या? जी होता है, आपको पता है। उस वॉल्व को हम क्या बोल देते हैं? पल्मोनरी वाल्व या फिर पल्मोनिक वाल्व भी बोलते हैं। पल्मोनरी वाल्व या फिर पल्मोनिक वाल्व भी बोल देते हैं। पल्मोनिक वाल्व कैसा होता है? सेमिलुनार होता है। किस लिए काम में आता है? जब वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट करेंगे तब तो खुलेगा, ऑब्वियस सी बात है। लेकिन जब रिलैक्स कर रहे होते हैं, इसके डायस्टोल के समय में ये पल्मोनरी वाल्व बंद हो जाता है, ताकि यहां का ब्लड बैकफ्लो नहीं हो। क्लियर? अब नोट कीजिएगा, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड का ऑक्सीजनेशन हो गया कहां पर? लंग्स में। लंग्स से वापस भी तो आएगा ब्लड, जी आएगा। हर एक लंग से दो वेन्स निकलती हैं, इससे भी दो वेन निकलती हैं, इससे भी दो वेन निकलती हैं। आगे जाकर के एक एक बन जाती हैं, 1+1, दो दो वेन्स जो है जुड़ करके एक एक हो जाती है। इसका मतलब लेफ्ट एट्रियम में, ये क्या भाई? लेफ्ट एट्रियम। यहां पर कितनी वेन्स एंटर करती हैं? दो वेन्स एंटर करती हैं। उन वेन्स का नाम क्या भाई? पल्मोनरी वेन। क्यों भाई? क्योंकि किससे आ रही हैं? लंग्स से आ रही हैं। कैसा ब्लड लेकर के आ रही हैं? ऑक्सीजनेटेड ब्लड लेकर के आई हैं। कहां जाएंगी? लेफ्ट एट्रियम के अंदर जाती हैं। लेफ्ट एट्रियम में पल्मोनरी वेन्स के थ्रू ऑक्सीजनेटेड ब्लड आ गया। आगे कहां आएगा जी? यहां पर वाल्व के थ्रू इसमें आएगा। ये क्या है? लेफ्ट वेंट्रिकल। लेफ्ट वेंट्रिकल के अंदर आ गया। पढ़ते हैं अभी हम कार्डियक साइकिल के अंदर कैसे होता है सिस्टोल और डायस्टोल। लेफ्ट वेंट्रिकल इस ब्लड को पूरे हार्ट में पंप करता है। किसके थ्रू? एओर्टा के थ्रू। अब एओर्टा के बारे में दो तीन चीजें इंपॉर्टेंट जान लीजिएगा, जो एग्जाम्स के अंदर रिपीटेडली आती हैं। और क्या बोलते हैं? एओर्टा जो है वो हमारी बॉडी में जनरल सर्कुलेशन, ये जनरल सर्कुलेशन क्या है भाई? बॉडी टिश्यूज को जितना भी ब्लड सर्कुलेशन जा रहा है वो जनरल सर्कुलेशन है। तो इसके अलावा कौन सा सर्कुलेशन था? ये पल्मोनरी सर्कुलेशन था, जो कि लंग्स को जा रहा था। ब्लड का राइट वेंट्रिकल से लंग्स को जाना और लंग्स से लेफ्ट एट्रियम को ब्लड का आना, ये पल्मोनरी सर्कुलेशन है। लेकिन लेफ्ट वेंट्रिकल से एओर्टा के थ्रू जो ब्लड जाता है, दैट इज जनरल सर्कुलेशन। तो इस जनरल सर्कुलेशन की, हमारी बॉडी में जनरल सर्कुलेशन की पहली आर्टरी कौन है? ये एओर्टा ही है। फर्स्ट आर्टरी ऑफ जनरल सर्कुलेशन इज दिस एओर्टा। अब जैसे हमने पढ़ा किसके लिए? इस पल्मोनरी आर्टरी के लिए। कहां से निकलती है? अपर पार्ट ऑफ राइट वेंट्रिकल। तो एओर्टा कहां से निकलता है? सेम। कैसे? अपर पार्ट ऑफ लेफ्ट वेंट्रिकल। कहां से भाई? एग्जाम्स का अगेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, एओर्टा कहां से निकलता है? जहां से मैं दिखाता हूं हमेशा, यहां से नहीं निकलता भाई, ये तो डायग्रामेटिक हम दिखा देते हैं ऐसे ही समझने के लिए।
यहां से लेफ्ट वेंट्रिकल के अपर पार्ट से निकलता है एओर्टा। जनरल सर्कुलेशन की पहली आर्टरी है और हमारी बॉडी की सबसे बड़ी आर्टरी है कौन? एओर्टा। आई होप समझ में आई ये चीजें आपको, ब्लड फ्लो थ्रू द हार्ट। अब दूसरी चीज और कि क्या इस लेफ्ट वेंट्रिकल और इस एओर्टा के बीच में भी कोई वाल्व है क्या? जी है, और इसी के नाम से हम क्या बोलेंगे इसको? एओर्टिक वाल्व बोलेंगे। कैसा होता है? अगेन वही सेमिलुनार वाल्व होता है। कब काम में आएगा? जब लेफ्ट वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करता है तब तो खुल जाता है, लेकिन जब ये रिलैक्स कर रहा होता है तब क्या हो जाता है? रिलैक्सेशन के समय में क्या होगा भाई? बंद हो जाता है, ताकि जनरल सर्कुलेशन का ब्लड वापस लेफ्ट वेंट्रिकल के अंदर नहीं आ जाए। अब हम डिस्कस करेंगे इनकी थिकनेस की। ये एट्रिया है राइट और लेफ्ट, ये वेंट्रिकल्स हैं राइट और लेफ्ट। इनमें से मायोकार्डियम किसका ज्यादा थिक होता है भाई? काम किसने करना है? एट्रिया तो कॉन्ट्रैक्ट करते ही नहीं। जनरली हम बोलते हैं एट्रिया जो कॉन्ट्रैक्ट पैसिवली कॉन्ट्रैक्ट करते हैं उनको अपना कोई एनर्जी नहीं लगाना पड़ती, लेकिन वेंट्रिकल्स जो हैं वो कॉन्ट्रैक्ट करते हैं। इसका मतलब उन्हें काम करना पड़ता है। यहां पर राइट वेंट्रिकल जो लंग्स को ब्लड पंप करने के लिए कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है, और जो लेफ्ट वेंट्रिकल है वो जनरल सर्कुलेशन के लिए ब्लड पंप करता है, उसके लिए एनर्जी चाहिए। अब आप देखो इनमें से, इन चारों चेंबर्स में से सबसे ज्यादा काम किसका है? इन वेंट्रिकल्स का है। नोट करते जाइएगा, इसको आगे और ज्यादा सिंपल करते जाएंगे। एट्रिया की बजाय में वेंट्रिकल्स जो हैं वो ज्यादा काम करते हैं। इसका मतलब वेंट्रिकल्स का जो मायोकार्डियम है वो ज्यादा स्ट्रॉन्ग है एट्रिया की बजाय में। क्लियर है? वेंट्रिकल्स वाले इस पार्ट को, निचले पार्ट को हम क्या बोलते हैं? अपेक्स बोलते हैं। ऊपर वाले पार्ट को क्या बोलते हैं भाई? बेस बोलते हैं। तो अपेक्स का मायोकार्डियम बेस से ज्यादा स्ट्रॉन्ग है, दूसरी भाषा में यह भी कह दें। इसको तो छोड़िए, एट्रिया और वेंट्रिकल्स का कंपैरिजन तो हो गया। अब इसमें भी राइट वेंट्रिकल और लेफ्ट वेंट्रिकल का कंपैरिजन कीजिए। राइट और लेफ्ट वेंट्रिकल में ज्यादा काम कौन करता है भाई? देखो, राइट वेंट्रिकल ने पंप किया ब्लड को कहां पर? लंग्स के लिए। और लेफ्ट वेंट्रिकल ने पंप किया कहां पर भाई? जनरल सर्कुलेशन के लिए पूरी बॉडी को। इसका मतलब लेफ्ट वेंट्रिकल का मायोकार्डियम ज्यादा स्ट्रॉन्ग है राइट वेंट्रिकल के लिए। समझ रहे हो? इसका मतलब सबसे ज्यादा थिक लेयर किसकी होती है? लेफ्ट वेंट्रिकल की। उससे कम किसकी होती है? राइट वेंट्रिकल की। और एट्रिया की तो दोनों की बराबर सी ही होती है। तो ये चीजें दिमाग में रखिएगा। मायोकार्डियम ज्यादा थिक कहां पर है? अपेक्स वाले पार्ट में ज्यादा थिक है। बेस वाले पार्ट में थोड़ा सा थिन है। कौन से पार्ट्स में? एट्रियम और वेंट्रिकल का नाम दे दे तो किसका लिखना है? वेंट्रिकल्स वाला मायोकार्डियम ज्यादा थिक है एट्रियम की बजाय में। और इनमें भी दोनों में किसमें है? लेफ्ट वेंट्रिकल का मायोकार्डियम राइट वेंट्रिकल की बजाय में ज्यादा थिक है। अब एक चीज और डिस्कस कीजिए, कोरोनरी सर्कुलेशन। कोरोनरी सर्कुलेशन का मतलब, कोरोनरी टर्म किसके लिए आता है भाई? हार्ट के लिए। कोरोनरी परटेन्स टू हार्ट। जैसे कार्डियक होता है वैसे ही कोरोनरी। अब एक चीज नोट कीजिएगा, हार्ट सबको ब्लड सप्लाई करके देता है। हार्ट को ब्लड सप्लाई कौन करता है? उस सप्लाई को ही हम क्या बोलते हैं? कोरोनरी सर्कुलेशन बोलते हैं। पहली बात तो, अब हार्ट को ब्लड सप्लाई कैसे होती है? जैसे देखिए हम पढ़ रहे हैं, ये हार्ट है और जैसे ही यहां से एओर्टा निकलता है, जो हम यहां पर दिखाते हैं भी, एक्चुअली यहीं से दिखाते हैं, अपर पार्ट से निकलता है लेफ्ट वेंट्रिकल के। जैसे ही एओर्टा शुरू होता है, पहली चीज एओर्टा के एकदम से पास से, एओर्टा की ब्रांच है कौन? कोरोनरी सर्कुलेशन के लिए जो आर्टरीज जाएंगी वो कौन सी आर्टरीज होती है भाई? कोरोनरी आर्टरीज होती हैं। ये ऊपर जो भी जाल बना हुआ है किसका बना हुआ है? कोरोनरी आर्टरीज का बना हुआ है। कोरोनरी आर्टरीज कहां से निकलती हैं? एओर्टा से निकलती हैं। कहां से निकलेंगी भाई? एओर्टा से। मतलब एओर्टा की ब्रांचेज हैं। लेकिन एओर्टा में कहां से? एओर्टा तो बड़ा पार्ट है, बड़ी आर्टरी। एओर्टा में कहां से? जहां पर एओर्टिक वाल्व होता है। एओर्टिक वाल्व कहां हुआ? लेफ्ट वेंट्रिकल और एओर्टा के बीच में क्या है भाई? वाल्व है। कौन सा? सेमिल्यूनार वाल्व, एओर्टिक वाल्व जिसको आप बोलते हो। इस लेफ्ट वेंट्रिकल और एओर्टा के बीच में जो वाल्व है उससे डिस्टली, उससे दूर कोरोनरी आर्टरीज निकलती हैं। और यहां पर आपको दिख रहा है ये दो आर्टरीज निकलती हैं, एक राइट साइड में जा रही है, एक लेफ्ट साइड में जा रही है। राइट साइड वाली आर्टरी को क्या बोलेंगे भाई? राइट कोरोनरी आर्टरी, मतलब RCA। तो लेफ्ट साइड वाली आर्टरी को क्या बोलेंगे? लेफ्ट कोरोनरी आर्टरी। लेकिन लेफ्ट कोरोनरी आर्टरी नहीं बोलते उसको,
क्योंकि उसके आगे और ब्रांचेज होती हैं, इसलिए हम इसको बोलते हैं लेफ्ट मेन कोरोनरी आर्टरी। समझिएगा दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट चीजें बता रहे हैं। आप एंजियोग्राम्स की रिपोर्ट देखते हो, नोट एंजियोग्राफ, एंजियोग्राम की जो रिपोर्ट देखते हो उनके अंदर आपको ये जाल नजर आएगा। ये राइट कोरोनरी आर्टरी और लेफ्ट मेन कोरोनरी आर्टरी कहां से निकलती है? एओर्टा से निकलती है। एओर्टा में भी कहां से? एओर्टिक वाल्व से डिस्टली। क्लियर है इतनी चीज? अब देखिए आप, राइट साइड वाले आर्टरी जो है उसकी ब्रांचेज होती हैं आगे जाकर के पीडीए, पोस्टीरियर डिसेंडिंग आर्टरी। ठीक है, पोस्टीरियर पीछे की साइड में पोस्टीरियर डिसेंडिंग आर्टरी जो नीचे आती हुई। लेकिन लेफ्ट मेन कोरोनरी आर्टरी की दो मेन ब्रांचेज होती हैं, एक एलएडी और दूसरी क्या होती है भाई? एलसीएक्स। इनमें से सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है एलएडी, लेफ्ट एंटीरियर डिसेंडिंग आर्टरी। यही आर्टरी है जो कि लेफ्ट वेंट्रिकल को ब्लड सप्लाई करती है। किसको भाई? कोई पूछ ले आपसे सिंपली, लेफ्ट वेंट्रिकल को सबसे ज्यादा ब्लड सप्लाई किस कोरोनरी आर्टरी की है? एलएडी, लेफ्ट एंटीरियर डिसेंडिंग आर्टरी, एलएडी। और सबसे ज्यादा ब्लॉकेज भी इसी में चांसेस होते हैं। सबसे ज्यादा ब्लॉकेज के भी, कैल्सिफिकेशन के चांसेस भी एलएडी में होते हैं। इसका मतलब दूसरी चीज, जो आर्टरी लेफ्ट वेंट्रिकल को सप्लाई कर रही है वही सबसे इंपॉर्टेंट आर्टरी है, एलएडी। इसमें कैल्सिफिकेशन का मतलब है कार्डियक अरेस्ट के ज्यादा चांसेस हैं, एमआई के ज्यादा चांसेस हैं। दूसरी आर्टरी होती है एलसीएक्स। अब इनकी भी ब्रांचेज होती है, इतना दिमाग में नहीं रखना। डी से D1 D2 नाम क्या होता है एक्चुअली? डायगोनल 1 डायगोनल 2। एलसीएक्स लेफ्ट सर्कम्प्लेक्स, इसकी भी ब्रांचेज होती है OM1 OM2, ऑब्ट्यूज मार्जिनल 1 ऑब्ट्यूज मार्जिनल 2। इतना दिमाग में नहीं रखना, लेकिन ये दो इंपॉर्टेंट चीजें आपको पता होनी चाहिए। एओर्टा से एओर्टिक वाल्व के डिस्टली दो आर्टरीज निकलती है, राइट को जाने वाली राइट कोरोनरी आर्टरी, लेफ्ट को जाने वाली लेफ्ट मेन कोरोनरी आर्टरी। लेफ्ट मेन कोरोनरी आर्टरी तुरंत दो डिविजन्स बनाती है, एक एलएडी जो सबसे इंपॉर्टेंट लेफ्ट एंटीरियर डिसेंडिंग जो कि लेफ्ट वेंट्रिकल को सप्लाई करती है, इसके अलावा लेफ्ट सर्कम्प्लेक्स पहली हुई देख सकते हो आप, लेफ्ट सर्कम्प्लेक्स। इसकी इनकी अगेन ब्रांचेज है D1 D2 और उसकी OM1 OM2। सबसे इंपॉर्टेंट आर्टरी कौन सी हो गई? एलएडी। ये तो हमने कोरोनरी सर्कुलेशन में किसकी बात करी? आर्टीरियल ब्लड की, यानी ऑक्सीजनेटेड ब्लड की सप्लाई की बात कर ली, आर्टीरियल ब्लड सप्लाई की बात कर ली। भाई उसका डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है, उसको भी तो कैरी करना पड़ेगा, उसको भी तो ड्रेन करना पड़ेगा। तो विनस ब्लड को कौन लेकर के आएगा? किससे? हार्ट से। ऑब्वियस सी बात है, कोई वेन्स होंगी, क्या बोलते हैं भाई उनको? कार्डियक वेन्स बोलते हैं। तो ये कार्डियक वेन्स कहां जाएंगी भाई? कहीं तो जाकर के खाली होंगी ना। कार्डियक वेन्स जो हैं वो कहीं तो जाकर के खाली होंगी, और कहां जाकर के खाली होंगी? ये हार्ट। और देखिए कहां आता है डीऑक्सीजनेटेड ब्लड? हमेशा इस राइट एट्रियम में। कहां आएगा? इस राइट एट्रियम में। राइट एट्रियम में हमने क्या पढ़ा? दो वेन्स आके खुलती हैं, एसवीसी और आईवीसी। तो हार्ट की वेन्स भी आ जाएं क्या? जी आ जाएं, लेकिन ज्यादा नहीं, अकेली वेन आएगी। तो कार्डियक वेन्स तो बहुत सारी हैं। इसका मतलब राइट एट्रियम में खुलने से पहले, राइट एट्रियम में खाली होने से पहले ये सारी कार्डियक वेन्स मिलकर के क्या बना लेती हैं? कोरोनरी साइनस बना लेती हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, कोरोनरी साइनस। और इसका मतलब कोरोनरी साइनस खुलता है किसके अंदर? राइट एट्रियम के अंदर। कहां खुलेगा? कहां खुलेगा? एसवीसी के पास में या आईवीसी के पास में। दिमाग में रखिएगा, हार्ट हमारे बॉडी के लोअर पार्ट में, गर्दन से नीचे के पार्ट में, नीचे के पार्ट की ब्लड सप्लाई कौन कर रहा था? आईवीसी लेकर के आ रही थी। नीचे के पार्ट से ब्लड ड्रेन कौन कर रहा था? आईवीसी। इसका मतलब कोरोनरी साइनस जो है वो इंफीरियर वेना केवा के पास में आके खुलता है। याद रहेगी ये चीज। कोरोनरी साइनस कहां खुलता है? राइट एट्रियम में, आईवीसी के पास में आके खुलता है। कैसे याद रखोगे? क्योंकि हार्ट जो है वो गर्दन से नीचे है, और गर्दन से नीचे के बॉडी पार्ट से कौन ब्लड सप्लाई, ब्लड ड्रेन करके लेके आ रहा है? आईवीसी लेके आ रहा है। तो भाई ये कोई नई चीज थोड़ी ना होगी। तो कोरोनरी साइनस भी आईवीसी के पास में खुल जाएगा। मिल गई पीयर कैसे? आई होप ये चीजें आपको समझ में आई हैं। ब्लड फ्लो थ्रू द हार्ट और कोरोनरी सर्कुलेशन बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं। वैसे तो देखो आप लोगों को सब कुछ आता है, मैं इन चीजों पे ज्यादा कमेंट नहीं करना चाहता, लेकिन चीजें पढ़ोगे तो ज्यादा अच्छी चीजें आपको मिलेंगी और ज्यादा अच्छी चीजें समझ में आएंगी। अब पढ़ते हैं हार्ट का कंडक्शन, कंडक्टिंग सिस्टम आप जिसको बोलते हो।
तो इंपॉर्टेंट चीजें आप नोट कीजिएगा कि कंडक्टिंग सिस्टम के अंदर हम क्या पढ़ते हैं भाई। हार्ट जो है वो कंटिन्यूअसली बीट कर रहा है, हार्ट की जो बीटिंग है वो कंटिन्यूअसली हो रही है। कैसे हो रही है? क्योंकि हार्ट जो है वो इलेक्ट्रिकल इंपल्सेज जनरेट कर रहा है। क्या कर रहा है भाई? कुछ इंपल्स जनरेट करता है, वो इलेक्ट्रिकल इंपल्सेज होते हैं। कौन करवाता है इससे? क्या किसी का इफेक्ट है क्या? जी नहीं। हार्ट जो अपने इलेक्ट्रिकल इंपल्सेज, इलेक्ट्रिकल क्यों कहते हैं इनको अभी डिस्कस करते हैं, इलेक्ट्रिकल इंपल्सेज जनरेट करता है, उसके ऊपर किसी का भी प्रभाव नहीं है। हमने अपनी शुरू की क्लासेज में क्या डिस्कस किया था, हमारी बॉडी में होम्योस्टेसिस को मेंटेन करने के लिए, किसको भाई? होम्योस्टेसिस को मेंटेन करने के लिए दो इंपॉर्टेंट सिस्टम्स काम करते हैं साथ में या अलग अलग से। कौन कौन से? एक नर्वस सिस्टम, दूसरा एंडोक्राइन सिस्टम। ठीक है, नर्व्स और हॉर्मोन्स दोनों सिस्टम्स काम करते हैं, लेकिन हार्ट पे इन दोनों का किसी का भी इंपैक्ट नहीं है। किस चीज के लिए? इलेक्ट्रिकल इंपल्स जनरेट करने के लिए। यानी हार्ट बीट जो है वो हार्ट अपने आप से खुद की जनरेट करता है। समझिएगा इस चीज को, मैं बार बार इस एक चीज को रिपीट करके क्यों बोल रहे हैं हम। हार्ट अपने इलेक्ट्रिकल इंपल्सेस खुद से जनरेट करता है और इस कैरेक्टरिस्टिक को क्या बोलते हैं? ऑटो रिदमिसिटी। दिमाग में रखिएगा भाई, ऑटो रिदमिसिटी क्या है? हार्ट का किसी भी सिस्टम से इफेक्ट हुए बिना, किसी भी सिस्टम से इंडिपेंडेंट इलेक्ट्रिकल इंपल्सेस का जनरेट करना, हार्ट बीट का जनरेट करना ही क्या है? ऑटो रिदमिसिटी है। किसी का प्रभाव है क्या? जी नहीं है। अब मैं एक चीज बोलूं आपको तो आप सोचोगे सर अभी एक सेकंड के अंदर बदल गए। हार्ट को नर्वस सिस्टम की सिंपैथेटिक सप्लाई भी है और पैरासिम्पैथेटिक सप्लाई भी है। सुनते जाइएगा जो बोलूंगा और फिर नोट कीजिएगा क्या चीज डिफरेंट है। सिंपैथेटिक सिस्टम जब काम करता है, स्टिमुलेट होता है, तो ये हार्ट रेट को, इंट्रिंसिक हार्ट रेट को बढ़ाता है। पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम जो है वो हार्ट रेट को कम करता है, इंट्रिंसिक हार्ट रेट को कम करता है। अब हमारे बयान जो है नेताओं की तरह से 2 सेकंड के अंदर ही बदल गए कि सर कोई प्रभाव नहीं होता। अभी तो यहां पर ये बोल रहे थे और अभी यहां पर बोल दिए कि सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम जो है हार्ट रेट को बढ़ाता है, पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम हार्ट रेट को कम करता है। नोट कीजिएगा दोस्तों, हार्ट रेट को कम ज्यादा करते हैं, हार्ट बीटिंग जो है वो हार्ट खुद करता है, उस पर कोई इंपैक्ट नहीं है। हार्ट रेट पे इंपैक्ट है इनका, ना कि हार्ट की बीटिंग होने पर, हार्ट के इलेक्ट्रिकल इंपल्सेस पर। समझ रहे हो? और इसी कैरेक्टरिस्टिक को बोलते हैं ऑटो रिदमिसिटी। अब पढ़ेंगे हार्ट के कंडक्शन सिस्टम में किस किस का रोल है, कैसे कर रहा है ये हार्ट की अपने आप से जो इलेक्ट्रिकल बोला हमने, इलेक्ट्रिकल इंपल्सेस कैसे जनरेट हो रहे हैं भाई, कौन सी ऐसी सेल्स हैं, कौन सा ऐसा पार्ट है हार्ट का जो कि इलेक्ट्रिकल इंपल्सेस अपने आप से जनरेट कर रहा है। सबसे पहले देखते हैं भाई ऐसे नोड। नाम सबने सुना है, काफी चीजें सबको पता भी होंगी। हम डिस्कस करेंगे बहुत ही यूनिक चीजें, इंपॉर्टेंट चीजें जो कि आपको पता होनी चाहिए, नहीं पता है तो। ऐसे नोड का नाम क्या है भाई? साइनोएट्रियल नोड। सबसे पहली बात, इससे एक चीज तो आपको समझ में आ जानी चाहिए कि ये नोड जो है, साइनोएट्रियल नोड जो है वो कहां पर होता है? एट्रियम के अंदर है। कहां पर है भाई? एट्रियम के अंदर होता है। कौन? साइनोएट्रियल नोड। समझ में आ गई भाई? लोकेशन कहां पर है? एट्रियम के अंदर है। एट्रियम कौन सा? राइट वाला एट्रियम। कौन सा एट्रियम भाई? राइट वाला एट्रियम। ये अगर बात करें तो ये राइट एट्रियम, लेफ्ट एट्रियम, तो राइट एट्रियम के अंदर होता है कौन? साइनोएट्रियल नोड। पता लग गया राइट के अंदर है। राइट एट्रियम में भी कहां पर भाई? पोस्टीरियर वॉल पे, पीछे वाली दीवार पे। ऐसे दिमाग में रख लेना भाई, पोस्टीरियर वॉल के ऊपर होता है कौन? कौन होता है? साइनोएट्रियल नोड। अब पोस्टीरियर वॉल पे भी कहां? आईवीसी और एसवीसी जहां पर खुलती हैं, तो एसवीसी के जो ओपनिंग है, एसवीसी की जो ओपनिंग होती है उससे दूर की तरफ में, उससे डिस्टली साइनोएट्रियल नोड की लोकेशन है। तो एक चीज तो आपको कंटेस्ट हो जानी चाहिए, साइनोएट्रियल नोड राइट एट्रियम की पोस्टीरियर वॉल में, एसवीसी जहां पर खुलती है उससे डिस्टली होता है, इमीडिएटली डिस्टल टू एसवीसी इन पोस्टीरियर वॉल ऑफ राइट एट्रियम। दिस इज द लोकेशन ऑफ साइनोएट्रियल नोड इन आवर हार्ट।
अब चीजें नोट कीजिएगा भाई, साइनोएट्रियल नोड को और भी कुछ बोलते हैं क्या? जी बोलते हैं, हमारे हार्ट का, बॉडी का नेचुरल पेसमेकर बोलते हैं। अब नेचुरल क्यों बोला भाई? पेसमेकर हम आर्टिफिशियली भी लगा रहे हैं, तो हमारी बॉडी का नेचुरल पेसमेकर है ये। पेसमेकर नाम कहां से आया? जो अभी हम किसकी बात कर रहे थे? इलेक्ट्रिकल इंपल्सेज की बात कर रहे थे, इलेक्ट्रिकल इंपल्सेज की बात कर रहे थे। तो ये इलेक्ट्रिकल इंपल्सेज कौन जनरेट करता है? ये ऐसे नोड ही जनरेट करता है, इसलिए हम इसको नेचुरल पेसमेकर भी कहते हैं। अब नेचुरल पेसमेकर ये इलेक्ट्रिकल इंपल्सेज कैसे जनरेट करता है? होता क्या है एक्चुअल में? एक तरीके से कुछ सेल्स का ही मास है ये। स्पेशलाइज्ड जो सेल्स होती हैं, स्पेशलाइज्ड सेल्स हैं, उनका मास है। अब क्या स्पेशल है इन सेल्स के बारे में? इन सेल्स के बारे में, इन स्पेशलाइज्ड सेल्स के बारे में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है। और वो क्या? आप अपने मोबाइल फोन को सुबह चार्ज करके निकलते हो घर से, तो 12 घंटे, 24 घंटे, 36 घंटे एज पर यूजेज आपका मोबाइल फोन की बैटरी जो है आपको बैकअप देती है, उसके बाद में डिस्चार्ज हो जाती है। ये साइनोएट्रियल नोड की जो स्पेशलाइज्ड सेल्स हैं, जिनसे ऐसे नोड बना हुआ है, वो इलेक्ट्रिकली अनस्टेबल होती हैं, इलेक्ट्रिकली अनस्टेबल। अब आप बोलोगे कि साहब इस इलेक्ट्रिकली अनस्टेबल का मीनिंग क्या है? इसका मीनिंग यह है कि इनकी जो बैटरी है ये 100% चार्ज हुई और लेस देन सेकंड्स में ही, विद इन सेकंड्स ही क्या हो जाती हैं? डिस्चार्ज हो जाती हैं। अगर आप उस जमाने से हो जिन्होंने सीडीएमए फोन देखे थे, टाटा और रिलायंस के, कर लो दुनिया मुट्ठी में, वो जब सीडीएमए फोन आए थे जिनके अंदर सिम नहीं आती थी, वो जब फोन होते थे, नेटवर्क अगर नहीं आया तो आपने एक दो बार कॉल ट्राई कर लिया ना नो नेटवर्क एरिया में, तो उसकी बैटरी ऐसे उड़ जाती थी, समझ लीजिए। अगर किसी ने एक्सपीरियंस किया है तो पूछिएगा किसी से अपने घर में कि सीडीएम में जब फोन थे, अगर उसका नेटवर्क नहीं है, जो गांव में एकदम जीरो नेटवर्क, नो नेटवर्क आ रहा है, और अगर आपने उसमें फोन ट्राई करने की कोशिश कर ली तो बैटरी फटाक से उड़ जाती थी, समझ लीजिए। वैसे ही क्या होता है इन ऐसे नोड की जो स्पेशलाइज्ड सेल्स हैं, उसकी नेचर क्या है? इलेक्ट्रिकल अनस्टेबल। इस इलेक्ट्रिकल अनस्टेबिलिटी का मतलब क्या है? इनस्टेबिलिटी का मतलब क्या है? बैटरी तुरंत की तुरंत डिस्चार्ज हो जाती है, चार्ज होती है, डिस्चार्ज होती है, चार्ज होती है, डिस्चार्ज होती है। इसका मतलब झटके लगते हैं भाई, देखते नहीं हो बिजली कब कई बार आ रही है जा रही है तो झटके लगते हैं आपके इलेक्ट्रिकल एप्लायंसेज में, तो वैसे ही वो झटका जनरेट होगा और वही है आपकी हार्ट बीट। वही है क्या? हार्ट बीट। और ये क्या करती हैं? चार्ज होती है, डिस्चार्ज होती है, चार्ज होती है, डिस्चार्ज होती है, चार्ज होती है, डिस्चार्ज होती हैं, तो वो हार्ट बीट जनरेट करती हैं। वही हार्ट बीट है। और कितनी, 1 मिनट के अंदर ये किस रेट से ये डिस्चार्ज हो सकती है? डिस्चार्ज होने को ही इनकी बैटरी, ये एक तरीके से बैटरी समझ लो, इन बैटरीज के डिस्चार्ज होने को ही हम क्या बोलते हैं? जो टर्म आएगा डीपोलराइजेशन और रीपोलराइजेशन, तो डीपोलराइजेशन बोलते हैं। सेल्स का डीपोलराइज होना ही हार्ट बीट की जनरेशन है। और 1 मिनट के अंदर ऐसे नोड किस रेट से? 60 से 100 मिनट्स, 60 से 100 बीट्स पर मिनट की रेट से क्या जनरेट कर सकता है? हार्ट बीट जनरेट कर सकता है। ये इसकी इंट्रिंसिक फायर रेट है। एग्जाम्स के हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऐसे नोड की इंट्रिंसिक फायर रेट 1 मिनट के अंदर कितनी बीट्स जनरेट कर सकता है? 60 से 100 नॉर्मल है। ये ऐसे नोड की ऑटोमेटिसिटी है भाई। ये क्या है जो ये ऐसे नोड कर रहा है? एकदम सिमिलर वर्ड किसके? ऑटोरिदमिसिटी के। यही ऐसे नोड की ऑटोमेटिसिटी है। ईसीजी जब पढ़ेंगे तो ऑटोरिदमिसिटी भी पढ़ेंगे, ऑटोमेटिसिटी भी पढ़ेंगे, पोलराइजेशन भी, डीपोलराइजेशन भी पढ़ेंगे, रीपोलराइजेशन भी पढ़ेंगे। ऐसे जितने भी टर्म्स आ रहे हैं एक एक को क्लियर करेंगे कि इनका मीनिंग क्या है जब वो उससे रिलेट कर रहे होंगे। तो वी होप आपको साइनोएट्रियल नोड के बारे में जो चीजें हमने यूनिक तरीके से बताई हैं आपको समझ में आई होंगी, पहले भी पढ़ा होगा आपने शायद। तो ये यहां से आने वाला कोई क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए। कंडक्शन सिस्टम में दूसरी इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर क्या पढ़ते हैं भैया? हम ऐसे नोड हम पढ़ चुके हैं। दूसरी इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर पढ़ते हैं भाई एवी नोड।
अब एवी नोड का मतलब क्या है? ए स्टैंड्स फॉर एट्रियो, वी वेंट्रिकुलर, एट्रियो वेंट्रिकुलर नोड। अब इसका मतलब क्या है? ये एट्रियम में है कि वेंट्रिकल में है? जी, दोनों के जंक्शन पर है, लेकिन है कहां पर? अगेन राइट एट्रियम के अंदर ही है। कहां पर है भाई इसकी लोकेशन? एग्जाम के अंदर क्वेश्चंस आते हैं इनसे लेकर के। ऐसे नोड भी कहां था? राइट एट्रियम के अंदर था। एवी नोड भी कहां है? राइट एट्रियम के अंदर है। हालांकि ये मेडिकल का क्वेश्चन हो जाता है कि भाई राइट एट्रियम में भी कहां पर है? मैंने कहीं किसी बुक में पढ़ा नहीं है, तो हमने बता दिया है। गूगल नॉलेज, गूगल नॉलेज दोस्तों हम देते नहीं है कभी भी, और हम बार बार सबको सलाह देते हैं जो गूगल नॉलेज दे रहे हैं ना आप लोगों को, जिससे आप लोग थोड़ा से प्रभावित हो जाते हैं, इन्फ्लुएंस हो जाते हैं कि साहब इसको तो बहुत कुछ आता है और ये बता रहे हैं हमें बहुत कुछ चीजें, ये हमने चलते फिरते कहीं से सीखने को मिल गई, इसलिए हम आपको बता रहे हैं। एवी नोड कहां पर? राइट एट्रियम में भी कहां पर होता है? कॉक ट्रायंगल पर। और एक कॉक ट्रायंगल हम ज्यादा डिस्कस नहीं करना चाह रहे, कि इन तीन चीजों का ट्रायंगल बनता है। और कौन कौन सी है वो तीन स्ट्रक्चर्स? एक इंफीरियर वेना केवा, एक कौन? कोरोनरी साइनस, और तीसरा कौन सा? जो बीच में जो सेप्टम है उस पर ट्राइकस्पिड का जो लीफलेट है उसके बीच में जो ट्रायंगल बन रहा है इन तीनों स्ट्रक्चर्स के बीच में, और यहां पर इस ट्रायंगल को बोलते हैं हम कॉक ट्रायंगल, और यहां पर होता है क्या? एवी नोड। इसका मतलब ये कहां पर बन रहा है भाई? ये ट्रायंगल बन कहां पर रहा है? ये एवी वॉल्व के पास में। और कौन सा एवी वॉल्व भाई? राइट एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व के पास में, सेप्टम के पास में, जो बीच में सेप्टम है, सेप्टम के पास में जो राइट एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व है, यहां पर क्या है? किसकी लोकेशन है? एवी नोड की लोकेशन है। दिमाग में रख लीजिएगा कॉक ट्रायंगल क्या होता है, इतना दिमाग में रखने की जरूरत नहीं है। आईवीसी, सीएस और आईवीसी और कोरोनरी साइनस, और यहाँ पर ट्राइकस्पिड लीफलेट जो होती है सेप्टम की, उसके बीच में जो एंगल बन रहा है वो ट्रायंगल है, और उसी को हम कॉक ट्रायंगल बोलते हैं। और वहाँ पर भी कहाँ भाई? इस राइट एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व के नज़दीक में लोकेशन है किसकी? एट्रियोवेंट्रिकुलर नोड की। जिस तरीके से ऐसे नोड खुद क्या कर सकता है भाई? इलेक्ट्रिकल इंपल्सेज अपने आप से जनरेट कर सकता है, वैसे एवी नोड भी कर सकता है क्या? आप बुक्स में लिखा पढ़ोगे कि जी कर सकता है। एक्चुअल में एवी नोड नहीं करता। ये एवी नोड के चारों तरफ में एक क्या होता है? जंक्शनल टिश्यू होता है, और वो जंक्शनल टिश्यू जो है इसके लिए कैपेबल है, किसके लिए? ऑटोमेटिसिटी के लिए। ऑटोमेटिसिटी जो है वो वो एवी नोड का कोई कैरेक्टरिस्टिक नहीं है, लेकिन उसके चारों तरफ जो जंक्शनल टिश्यू है इसी का हिस्सा है, इसलिए हम इसको कंसीडर कर लेते हैं। काफी बुक्स में ऐसा लिखा हो मिलेगा, अदरवाइज नहीं मिलेगा, कि एवी नोड की ऑटोमेटिसिटी होती है क्या? नहीं होती। जी होती है। क्यों? क्योंकि जंक्शनल टिश्यू जो है वो ऑटोमेटिसिटी करता है, इलेक्ट्रिकल इंपल्सेज अपने आप से जनरेट कर सकता है। ऐसे नोड का हमने पढ़ा कि किस रेट से कर सकता है? ऐसे नोड 60 से 100 बीट्स पर मिनट। तो एवी नोड की ऑटोमेटिसिटी क्या होती है अभी इलेक्ट्रिकल इंपल्सेज की? किस रेट से कर सकता है इसका जंक्शनल टिश्यू? 40 से 60 बीट्स पर मिनट। मान लीजिए ऐसे नोड फेल हो गया तो एवी नोड काम करेगा, और एवी नोड जो है 40 से 60 बीट्स पर मिनट, मतलब हार्ट रेट जो है कम हो जाएगी, पेशेंट ब्रेडिकार्डिया में आ जाएगा, पेसमेकर लगाना पड़ता है ऐसे पेशेंट्स को जिनका ऐसे नोड खराब हो जाता है, ऐसे नोड काम नहीं करता। ठीक है, तो ऐसे नोड की ऑटोमेटिसिटी है 60 से इंट्रिंसिक फायर रेट है 60 से 100, और एवी नोड की इंट्रिंसिक फायर रेट है 40 से 60 बीट्स पर मिनट की। ये एवी नोड जब इंपल्स जो है ऐसे नोड से शुरू होता है और एवी नोड पर आता है, तो एवी नोड क्या बोलता है भाई इसको? थोड़ी देर ठहर जा, थोड़ी देर ठहर जा। और कितनी देर के लिए ठहर जा? 0.04 सेकंड्स के लिए ठहर जा। ताकि क्यों ठहर जा भाई? ताकि आपके जो राइट एट्रियम, लेफ्ट एट्रियम, एट्रिया जो है ठीक से एम्प्टी हो जाए और वेंट्रिकल्स जो हैं वो ठीक से भर जाएं। इसके लिए एवी नोड जो है वो कंडक्शन को डिले कर देता है, इलेक्ट्रिकल इंपल्सेज को डिले कर देता है, रोक देता है, उनको हर्ट करा देता है इंपल्स को। कितनी देर के लिए? 0.04 सेकंड के लिए। एग्जाम्स का अगेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 0.4 नहीं 0.04 सेकंड। ठीक है, इतनी देर के लिए एवी नोड जो है ऐसे नोड से आए हुए इंपल्स को रोक देता है।
और फिर नए इंपल्स जो हैं उसको आगे बढ़ाता है अपने लेवल पर। अब तीसरी स्ट्रक्चर देखिए भाई, तीसरी चीज देखिए जो कंडक्टिंग सिस्टम में काम में आ रही है भाई, और वो क्या है, और वो क्या है तीसरी चीज? एसए नोड तो पढ़ लिया हमने, एवी नोड आ गया, इसके बाद में बंडल आएगा। क्या बोलते हैं हम इसको? एट्रियोवेंट्रिकुलर बंडल, या दूसरा नाम क्या है भाई इसका? बंडल ऑफ हिस। बंडल ऑफ हिस। ये बंडल ऑफ हिस क्या चीज है, क्या करता है? देखिए यहां पर एसए नोड की लोकेशन, देन दिस एवी नोड, और ये बंडल ऑफ हिस किससे निकल रहा है? एवी नोड से ही निकलता है। क्या होता है भाई? एक तरीके से स्पेशलाइड फाइबर से है। क्या है? स्पेशलाइड फाइबर्स हैं। और ये स्पेशलाइड फाइबर्स क्या काम करते हैं? अगेन दो ब्रांचेज में डिवाइड हो जाते हैं। देखो एक किसकी तरफ जा रही है? राइट साइड में, एक लेफ्ट साइड में। ये राइट बंडल ब्रांच है जो इस साइड में आ रही है, ये लेफ्ट बंडल ब्रांच है जो इस साइड में जा रही है। राइट बंडल ब्रांच, लेफ्ट बंडल ब्रांच, और ये आगे जाकर के और भी फाइन फाइबर्स में डिवाइड हो जाते हैं जिन्हें हम बोलते हैं परकिंजे फाइबर्स। चीज देखिएगा दोस्तों, 5 देखिएगा, कंडक्शन कहां से शुरू हुआ? ऐसे नोड से कहां जाता है? एवी नोड को जाता है। एवी नोड से अराइज होता है एवी बंडल या बंडल ऑफ हिस, जो कि 2 ब्रांच हो जाता है, ब्रांच हो जाता है किसमें? राइट बंडल ब्रांच और लेफ्ट बंडल ब्रांच में, जो कि आगे जाकर के लेफ्ट वेंट्रिकल और राइट वेंट्रिकल के मायोकार्डियम में फाइबर्स, फाइन फाइबर्स की स्ट्रक्चर्स बना लेते हैं, और इन्हें हम कहते हैं परकिंजे फाइबर। सिंपली कोई पूछे आपसे, क्या बंडल ऑफ हिस कहां से ओरिजिनेट हो रहा है? एवी नोड से जनरेट हो रहा है। क्या काम कर रहे हैं? एक तरीके से पाथ हैं किसके लिए? जो ऐसे नोड से कम इंपल्स से शुरू हुआ, एवी नोड पे आया, एवी नोड से आगे लेकर जाने के लिए। कहां के लिए? राइट वेंट्रिकल और लेफ्ट वेंट्रिकल के लिए, ताकि राइट और लेफ्ट वेंट्रिकल क्या करेंगे? कॉन्ट्रैक्ट करेंगे। हमने किस किस का इंट्रिंसिक रेट पढ़ लिया? ऐसे नोड का इंट्रिंसिक फायर रेट 60 से 100। एवी नोड का कितना पड़ा भाई? 40 से 60 बीट्स पर मिनट। तो क्या ये परकिंजे फाइबर्स भी कर सकते हैं? क्या छुटके भी कुछ कर सकते हैं? क्या जी कर सकते हैं। 20 से 40 बीट्स पर मिनट जो है इनकी इंट्रिंसिक फायर रेट होती है। कोई काम नहीं कर रहा, ऐसे नोड भी काम नहीं कर रहा, एवी नोड भी काम नहीं कर रहा, तो परकिंजे फाइबर्स भी कर देंगे। क्या जी कर देंगे। 1 मिनट के अंदर 20 से 40 हार्ट बीट तो ला ही देंगे। हार्ट के अंदर इलेक्ट्रिकल इंपल्स के कंडक्शन का जो पाथ है वो नोट कर लीजिएगा भाई। ऐसे नोड से एवी नोड, एवी नोड से एवी बंडल या बंडल ऑफ हिस। ठीक है, बंडल ऑफ हिस। बंडल ऑफ हिस से कहां पर ब्रांचेज हो जाती है इसकी? राइट एंड लेफ्ट बंडल ब्रांचेज। राइट एंड लेफ्ट बंडल ब्रांचेज आगे जाके किसमें बदल जाते हैं? परकिंजे फाइबर्स में। परकिंजे फाइबर्स। अब देखते हैं भाई कार्डियक साइकिल। कार्डियक साइकिल का मतलब क्या भाई? कोई साइकिल है क्या? जी है। साइकिल का मतलब ये वाली साइकिल, सर्किल बन जा रहा है। ठीक है, वही साइकिल है। किस चीज का साइकिल है भाई? हार्ट के अंदर जितनी भी इवेंट्स हो रही हैं, कब? जब हार्ट बीट करता है, जब हृदय धड़क रहा है, हार्ट बीट के समय में हार्ट के अंदर क्या क्या घटनाएं हो रही हैं, उनको अगर हम सीक्वेंस में जमा दें, उनको अगर सीक्वेंस में जमा दें, तो उस सीक्वेंस को ही क्या कहते हैं? कार्डियक साइकिल कहते हैं। कार्डियक साइकिल डेफिनेशन समझ में आ गई। हार्ट जब बीट करता है तो जो इवेंट्स होती हैं उनकी सीक्वेंस को ही हम क्या कहते हैं? कार्डियक साइकिल कहते हैं। तो कौन कौन सी सीक्वेंस है भाई? सबसे पहले क्या होता है भाई? ब्लड कहां पर आया? एट्रिया में आया, उसके बाद में वेंट्रिकल्स में आता है। तो सबसे पहले क्या होता है भाई? एट्रिया खाली होते हैं। एट्रिया क्या होते हैं? खाली होते हैं। हार्ट में आने के बाद में ना ब्लड, एट्रिया खाली होंगे। एट्रिया कैसे खाली होते हैं? पैसिवली खाली होते हैं। तो एट्रिया जो कॉन्ट्रैक्ट करते हैं कैसे? पैसिवली। और एट्रिया के कॉन्ट्रैक्शन को बोलते हैं हम एट्रियल सिस्टोल। सिस्टोल का मतलब होता है भाई कॉन्ट्रैक्शन। समझ में आनी चाहिए ये चीज। तो ये इवेंट्स में से, कार्डियक साइकिल की इवेंट्स में से सबसे पहली इवेंट क्या है? एट्रियल सिस्टोल है। फिर क्या होगा भाई? ब्लड कहां पर आ गया? वेंट्रिकल्स के अंदर आ गया। अब क्या होंगे? वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट करेंगे। कौन कॉन्ट्रैक्ट करेगा भाई? वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट करेंगे। तो उस सीक्वेंस को हम, उस सीरीज,
उस इवेंट को हम क्या बोलते हैं? वेंट्रिकुलर सिस्टोल बोलते हैं। वेंट्रिकुलर सिस्टोल बोलते हैं। आते हैं इनके ऊपर वापस, कितना टाइम लगता है। इसके बाद में क्या करेगा भाई? हार्ट ने, एट्रिया ने भी काम कर लिया, वेंट्रिकल्स ने भी काम कर लिया। अब हार्ट क्या करेगा? रेस्ट करेगा। और उस घटना को क्या बोलते हैं भाई? कंप्लीट कार्डियक डायस्टोल। रेस्ट को क्या बोलेंगे भाई? रिलैक्सेशन को क्या बोलेंगे? डायस्टोल बोलेंगे। कौन रेस्ट करेगा? एट्रिया और वेंट्रिकल दोनों साथ में रेस्ट करते हैं, इसलिए बोलते हैं इसको हम कंप्लीट कार्डियक डायस्टोल। अब एक चीज वापस आइएगा, राइट एट्रियल और लेफ्ट वेंट्रिकल, लेफ्ट एट्रियम अलग अलग कॉन्ट्रैक्ट होते हैं क्या? जी नहीं, दोनों के दोनों एट्रिया, दोनों के दोनों एट्रिया कौन? राइट एट्रिया और लेफ्ट एट्रिया एक साथ में कॉन्ट्रैक्ट होते हैं, एट्रियल सिस्टोल कहते हैं। कितना टाइम लगता है? एट्रियल सिस्टोल का कितना टाइम है भाई? केवल और केवल 0.1 सेकंड का। इंपॉर्टेंट है, एग्जाम्स के हिसाब से दिमाग में रखिएगा, चीजें रिवाइज कीजिएगा अपने दिमाग में। एट्रियल सिस्टोल यानी दोनों एट्रिया एक साथ में कॉन्ट्रैक्ट करते हैं और क्या होता है? 0.1, इसको क्या बोलते हैं? एट्रियल सिस्टोल बोलते हैं। और 0.1 सेकंड में काम पूरा कर लेते हैं। ऐसे ही वेंट्रिकुलर सिस्टोल में भी कौन से? राइट वेंट्रिकल और लेफ्ट वेंट्रिकल दोनों एक साथ में कॉन्ट्रैक्ट करते हैं। इसका मतलब इस वेंट्रिकल से, राइट वेंट्रिकल से और लेफ्ट वेंट्रिकल से पल्मोनरी आर्टरी के थ्रू और एओर्टा के थ्रू ब्लड एक साथ में जाता है और इसको हम क्या बोलते हैं? वेंट्रिकुलर सिस्टोल बोलते हैं। कितना टाइम लेता है? 0.3 सेकंड का टाइम लेता है। अब हार्ट क्या करता है? रेस्ट करता है। हार्ट रेस्ट करेगा, उस समय में क्या होता है भाई? हार्ट के रेस्ट कंप्लीट कार्डियक डायस्टोल में उस समय में क्या होता है? ब्लड कहां पर आके? एट्रिया फिल होते हैं उस समय में, और एट्रिया दोनों के दोनों एक साथ फिल होंगे। कैसे? एसवीसी और आईवीसी से कौन? राइट एट्रियम, और इससे पल्मोनरी वेन्स से कौन? लेफ्ट एट्रियम फिल होते हैं। कितना टाइम लगता है कंप्लीट कार्डियक डायस्टोल में? कितना टाइम लगेगा? 0.4 सेकंड का टाइम लगता है, जिसके अंदर हार्ट का, एट्रिया का भी रेस्ट आ गया, वेंट्रिकल्स का भी रेस्ट आ गया। क्लियर है? 0.4 सेकंड का टाइम लगता है। इसका मतलब पूरे कार्डियक साइकिल ने कितना टाइम ले लिया? 0.1 प्लस 0.3 प्लस 0.4, कंप्लीट टाइम कितना हो गया भाई? 0.8 सेकंड का टाइम लेता है। कौन? कार्डियक साइकिल। अब इस कार्डियक साइकिल में वाल्व्स के बंद होने का और खुलने का तरीका नोट कीजिएगा कि कौन किस समय में खुलता है और कौन किस समय में बंद होता है। नोट कीजिएगा और एक साथ में चीजें आपको समझ में आएंगी। ये नोट कीजिए, आपका हार्ट और यहां पर एक वाल्व, यहां पर एक वाल्व, ठीक है? यहां पर एक वाल्व किसका बना दिया भाई मैंने? ये समझ रहे हो आप? ये वाल्व समझ रहे हो? ये वाल्व बनाया हमने राइट एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व, जिसको आप ट्राइकस्पिड वाल्व भी बोलते हो। ये बना दिया हमने लेफ्ट एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व, जिसको आप बाइकस्पिड वाल्व भी बोलते हो, मिट्रल वाल्व भी बोलते हो। ये वाल्व जो राइट वेंट्रिकल से निकल, राइट वेंट्रिकल में हमने दिखाया ये पल्मोनरी आर्टरी वाला वाल्व है, इसका मतलब पल्मोनिक वाल्व है ये। और ये किसका दिखाया भी? एओर्टा और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में दिखाया है, तो ये एओर्टिक वाल्व हमने दिखाया है। अब आप इन चीजों को नोट कीजिएगा, देखिएगा। एट्रिया दोनों के दोनों एक साथ कॉन्ट्रैक्ट होंगे। क्लियर है चीज? इसका मतलब राइट एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व और लेफ्ट एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व दोनों एक साथ खुलेंगे, दोनों के दोनों एक साथ खुलेंगे और ब्लड कहां पर भर जाएगा भाई? ये राइट वेंट्रिकल में और ये लेफ्ट वेंट्रिकल में। अब इमेजिन अगर उस समय ये पल्मोनिक वाल्व खुला हो, उसी समय में एओर्टिक वाल्व खुला हो, तो क्या होगा? ब्लड राइट एट्रियम से राइट वेंट्रिकल में आया, राइट वेंट्रिकल में भी भरा और इस पल्मोनरी आर्टरी के थ्रू भी चला गया। चलेगा क्या ऐसा? जी नहीं। इसका मतलब क्या हुआ? जब राइट एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व और लेफ्ट वेंट्रिकुलर वाल्व खुलते हैं, इसका दोनों का एक बोल देंगे, एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व क्या है भाई? ओपन है। तो ये दोनों वाल्व कौन से? पल्मोनिक वाल्व और एओर्टिक वाल्व क्या होते हैं? क्लोज होते हैं। समझ में आ गई चीज? जब एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व खुले तो ये पल्मोनिक वाल्व और एओर्टिक वाल्व बंद होंगे। क्यों जी? ताकि ना तो इससे उधर जाए, ना उनका बैक फ्लो पीछे में आए। दोनों चीज हो गई। अब देखिए, जब वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट करेंगे, जब वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट करेंगे तो क्या होगा? इनका खुलना जरूरी है। किसका? पल्मोनिक वाल्व और कौन? एओर्टिक वाल्व क्या होंगे भाई? ओपन होंगे। राइट? ओपन होंगे।
लेकिन इसका बंद होना जरूरी है, अदरवाइज तो वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है तो ब्लड जो है इधर भी चला जाएगा और इधर भी चला जाएगा। इसका मतलब पल्मोनरी और एओर्टिक वाल्व जब ओपन होते हैं तो एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व क्या होते हैं, बंद होते हैं। समझ लीजिएगा आप, चीज बहुत ईजी है समझना, ये चीज तो मैंने समझाने के हिसाब से बता दी। मतलब ये एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व जब खुले हैं तो ये वाले बंद हैं, दोनों एक साथ में, ये वाले खुले हैं तो वो वाले बंद हैं। क्लियर है? अब हम कुछ एक और इंपॉर्टेंट चीजें इन वाल्व्स के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। हार्ट साउंड्स दोस्तों, जब हम हार्ट को सुनते हैं, ऑस्कुलेट करते हैं तो दो साउंड सुनते हैं। एक उनमें से एक साउंड कैसी आती है, लब, दूसरी आती है डब या डब। ठीक है, चीजें नोट कीजिएगा, हम ऐसे ही बताएंगे आपको। एक साउंड आती है लब डब, लब डब, लब डब। जो पहली साउंड आई वो थोड़ी सी ज्यादा क्या होती है, लाउड होती है, लाउडर होती है। दूसरी साउंड जो होती है वो थोड़ी सी सॉफ्ट होती है। तो जो लाउड वाली साउंड है ये पहली साउंड है, ये फर्स्ट साउंड है, ये सेकंड साउंड है। पहली साउंड जो लाउड है उसको हम S1 से डिनोट करते हैं, जो थोड़ी सॉफ्ट है उसको हम S2 से डिनोट करते हैं। समझिएगा इंपॉर्टेंट चीजें। हार्ड साउंड जो S1 और S2 किसकी साउंड है भाई, कैसे आई, ये किसी कोई तो कुछ तो हो रहा है हार्ट के अंदर जी, हो रहा है। जो लाउड वाली साउंड है और लेफ्ट जो सॉफ्ट वाली साउंड है, ये दोनों की दोनों साउंड्स हैं, वो वॉल्व्स की साउंड्स हैं। किसकी साउंड्स है भाई, वॉल्व्स की। तो वॉल्व्स की साउंड कैसे, खुलने की या बंद होने की, बंद होने की आवाज आती है। वॉल्व्स के क्लोज होने की साउंड से है क्या, S1 और S2 दोनों की दोनों। तो S1 तो किसके बंद होने की साउंड है और S2 जो है वो किसके बंद होने की साउंड है, ऑब्वियस सी बात है। तो अब आपको पता है दोनों वाल्व जो है, दो वाल्व कौन से भाई, ये वाले आपने जो डिस्कस किए ये एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व, और यहां वाले कौन से भाई, पल्मोनिक और एओर्टिक वाल्व जो हैं वो एक साथ में बंद होते हैं। एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व एक साथ में बंद होंगे और उसके विपरीत पल्मोनिक और एओर्टिक वाल्व जो हो एक साथ में बंद होते हैं। इसका मतलब इनमें से वाल्व ज्यादा स्ट्रॉन्ग कौन से भाई, एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व ज्यादा बड़े वाल्व हैं, इसका मतलब इनकी ज्यादा साउंड आती है। इसका मतलब S1 साउंड जो है वो एवी वाल्व के बंद होने की साउंड है। कौन सा एवी वाल्व, दोनों राइट और लेफ्ट एक साथ में बंद होते हैं। S1 साउंड जो है वो एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व के बंद होने की साउंड है। तो बंद होने की नोट कीजिएगा, S2 किसकी साउंड है, पल्मोनिक यानी पल्मोनरी और एओर्टिक वाल्व के बंद होने की साउंड है। याद रखिएगा, चीजें दिमाग में रहनी चाहिए अच्छे से लाइफ लॉन्ग के लिए। अब एक चीज और नोट कीजिए इसके ऊपर में भाई, जिस समय एवी वाल्व बंद हुए उस समय हुआ क्या, एवी वाल्व के बंद होने से क्या हुआ, कुछ हुआ क्या, उस समय कोई कार्डियक साइकिल की कोई इवेंट हुई है क्या, जी हुई है। नोट कीजिएगा आप यहां पर, ये एवी वाल्व बंद कब होते हैं, जब ये वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट करते हैं। तो एवी वाल्व बंद होते हैं जब वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, तो ताकि बैकफ्लो होकर के एट्रिया में ब्लड नहीं चला जाए। इसका मतलब ये इस समय में क्या हो रहा है, एवी वाल्व जब बंद हो रहे हैं तो वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है। वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन जिसे हम क्या बोलते हैं, वेंट्रिकुलर सिस्टोल बोलते हैं। चीज नोट कीजिएगा, S1 साउंड का जनरेट होना वेंट्रिकुलर सिस्टोल को बताता है, एग्जाम्स का बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ऐसे ही पल्मोनिक और एओर्टिक वाल्व का बंद होना जो कि S2 से डिनोट करती है, जिसकी साउंड आती है लब डब, दूसरी वाली जो सॉफ्ट साउंड आती है वो किस घटना को इंडिकेट कर रहा है, कार्डियक साइकिल को, वो वेंट्रिकुलर डायस्टोल को इंडिकेट कर रहा है। देखिएगा आप कैसे उस समय में ये बंद हो रहे हैं वाल्व, उस समय में क्या कर रहे हैं, वेंट्रिकुलर फीलिंग हो रही है, वेंट्रिकल्स रेस्ट कर रहे हैं। एट्रियल डायस्टोल मत बोल, एट्रियल सिस्टोल मत बोल दीजिएगा। ये जो वाल्व है पल्मोनिक और एओर्टिक वाल्व हैं वो कब बंद होंगे, जब वेंट्रिकल्स रेस्ट करते हैं। तो वेंट्रिकुलर सिस्टोल, वेंट्रिकुलर डायस्टोल के समय में ये वाल्व बंद होते हैं। सारी चीजें इंपॉर्टेंट है, दिमाग में रखिएगा। लब, पहली वाली साउंड S1 लाउड है, दूसरी वाली साउंड S2 सॉफ्ट है। पहली वाली साउंड जो है वो किसके बंद होने की आवाज है, वाल्व के बंद होने की आवाज है, एवी वाल्व के बंद होने की आवाज है। क्या घटना हो रही है, वेंट्रिकुलर सिस्टोल हो रहा है, वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हैं। S2 जो सॉफ्ट साउंड है, पल्मोनिक और एओर्टिक वाल्व के बंद होने की साउंड है, क्या हो रहा है उस समय, वेंट्रिकल्स रेस्ट कर रहे हैं, वेंट्रिकल्स रिलैक्स कर रहे हैं, वेंट्रिकुलर डायस्टोल की इवेंट उस समय में हो रही है। दिमाग में रखिएगा, ये एग्जाम्स का बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 5 एरिया है हार्ट को सुनने के,
और कौन कौन से एरिया हैं वो सुनिएगा, वो देखिएगा। इनमें से 4 तो वाल्व हैं। पहला एओर्टिक वाल्व है, दूसरा क्या भाई पल्मोनिक वाल्व है, तीसरा क्या भाई नहीं पता, चौथा क्या भाई ट्राइकस्पिड वाल्व है, और पांचवा क्या भाई मिट्रल वाल्व है। अब इनको सोचिएगा कैसे लिखा हमने। ये हमने लिखा है एफ टू मैन, एफ टू मैन, ए फॉर एओर्टिक वाल्व, पी फॉर पल्मोनिक वाल्व, ई फॉर अर्ब्स पॉइंट। 4 ही वाल्व पढ़े ना हमने, तो ई फॉर अर्ब्स पॉइंट, और ये अर्ब्स पॉइंट वही है जहां पर S1 और S2 सुनी जाती है, सिंगल जगह है, ठीक है, एक ही सिंगल सेम पॉइंट है, कॉमन पॉइंट है, अर्ब्स पॉइंट जहां पर S1 S2 सुनी जाती है। T फॉर ट्राइकस्पिड वाल्व, और M फॉर मिट्रल वाल्व। एक तो ये सीक्वेंस आपको याद होनी चाहिए। सीक्वेंस याद है तो आपसे नींद में भी कोई पूछ लेगा एग्जामिनर कि मिट्रल वाल्व को कहां सुना जाता है, ट्राइकस्पिड वाल्व को कहां सुना जाता है, एओर्टिक वाल्व को कहां सुना जाता है, क्वेश्चन गलत नहीं होगा। कहां से शुरू करना है? एओर्टिक वाल्व। सबसे पहले एओर्टिक वाल्व, ध्यान रखिएगा, एओर्टिक वाल्व अकेला वाल्व है जिसको राइट साइड में सुना जाता है। राइट साइड में भी कहां? सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस पर। राइट साइड में सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस पर किसको सुना जाता है? एओर्टिक वाल्व को सुना जाता है। बाद में लेफ्ट में आ जाइए और सारे ऐसे कैसे लिखते जाइए। पल्मोनिक वाल्व है सेम इसके बराबर में, लेकिन लेफ्ट साइड में, और कहां पर? सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस पर। अर्ब्स पॉइंट अब लेफ्ट में रहेंगे, नीचे आ जाइए थर्ड इंटरकोस्टल स्पेस पर। ट्राइकस्पिड वाल्व लेफ्ट में रहेंगे फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस पर। मिट्रल वाल्व लेफ्ट में रहेंगे फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस पर। किसी को कोई दिक्कत है क्या समझने में? किसी को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। एओर्टिक वाल्व राइट साइड में सुना जाता है सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस पर। इसके बाद में पल्मोनिक वाल्व उसके ठीक बराबर में, किस साइड में? लेकिन लेफ्ट साइड में, लेफ्ट साइड लेकिन उसी सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस पर। अर्ब्स पॉइंट थर्ड इंटरकोस्टल स्पेस लेफ्ट साइड। ट्राइकस्पिड वाल्व फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस लेफ्ट साइड। मिट्रल वाल्व फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस लेफ्ट साइड। आई होप चीजें क्लियर होनी चाहिए। मिट्रल वाल्व के बारे में थोड़ी सी चीज और दिमाग में रखना, ये मिड क्लेविकुलर लाइन और इससे भी मीडियल, और कहां पर स्पेस तो आपको पता ही है, फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस लेफ्ट साइड। मीडियल टू मिड क्लेविकुलर लाइन कौन? मिट्रल वाल्व का दिमाग में रखना। ऐसे ही ट्राइकस्पिड वाल्व का भी दिमाग में रखना। लोअर एक्सटर्नल बॉर्डर कौन सी साइड में? लेफ्ट साइड वाल, लेफ्ट साइड में। इतना दिमाग में रखने की जरूरत नहीं है। और ये चीजें आप इसको, डायग्राम का इतना कोई इंपॉर्टेंट रोल नहीं है, हमने बता दिया आपको एक तरीके से कि एफ टू मेन आपको याद रखना है, एओर्टिक वाल्व, पल्मोनिक वाल्व, और अर्ब्स पॉइंट टी फॉर ट्राइकस्पिड वाल्व और एम फॉर मिट्रल वाल्व। और ऐसे ही शुरू करना। देखो सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस राइट, सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस लेफ्ट, उसके नीचे थर्ड इंटरकोस्टल स्पेस अर्ब्स पॉइंट, फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस ट्राइकस्पिड वाल्व, और फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस मिट्रल वाल्व। Thank you. Thanks a lot for watching video.